अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग। शदीद गर्मी के साथ सांस के मसाइल में भी इजाफ़ा होता जा रहा है, जिसमें रेशा, सांस लेने में तंगी, मुंह खोल के सांस लेना, लंबी गर्दन करके सांस लेना, या बिल्कुल नढाल होके टो के अंदर या बुरादे के अंदर या बिस्तर के अंदर सर दे के सांस लेना, बार बार हाँफना, तेज़ सांस लेना या बहुत ज़्यादा स्लो सांस लेना शुरू कर देना, नाक से और मुंह से नज़ले का गिरना, सर का सूज जाना, एक साइड या दोनों साइड की आंखों का सूज जाना, परिंदे का ढीला होकर बैठ जाना, खाना पीना छोड़ देना, और जब उसकी मौत हो जाती है, जब आप उसको ओपन करते हैं तो वो नमूनिया का शिकार होता है। उसमें CRD, CCRD, इकोलाई, कोई ना कोई ऐसा सांस का मसला बना होता है जिसने उसके लंग्स को, फेफड़ों को मुकम्मल तौर पे जकड़ा होता है, दिल की झिल्ली में पानी भर रहा होता है। ये वो तमाम मसाइल हैं जो आजकल मुझे सबसे ज़्यादा फेस करने पड़ रहे हैं। आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों के व्हाट्सएप मैसेजेस और जो शेड्स मैं विज़िट कर रहा हूँ, इन सब को यही मसाइल। उसमें हम एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट्स तो दे रहे हैं, लेकिन 90% लोगों को ये नहीं पता होता कि हमने एंटीबायोटिक्स के साथ क्या चीज़ देनी है। अगर हमारे बर्ड में प्लग है तो हमने क्या चीज़ देनी है, क्या प्लग को ख़त्म किया जा सकता है। अगर उसको सिर्फ रेशा है तो क्या चीज़ देनी है। अगर वो सिर्फ स्नीजिंग कर रहा है यानी छींक रहा है, खांसी है, तो हमने क्या चीज़ देनी है। ये 3 तरह के प्रोडक्ट्स हैं। एक्सपेक्टोरेंट्स या डीकंजेस्टेंट्स हम इनको बोलते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर ब्रोंकोडायलेटर, तीसरे नंबर के ऊपर म्यूकोलिटिक ड्रग्स। ये 3 तरह की अद्वियात हैं। ये किस तरह से हमने इस्तेमाल करनी है, और यही वजह है कि एंटीबायोटिक्स देने के बावजूद हफ्तों ट्रीटमेंट के बाद बर्ड ठीक नहीं होता। वो जूं का तूं रहता है और आखिरकार मर जाता है। ये प्रॉब्लम कंट्रोल शायद घरेलू पैमाने पे सब जगहों पे आ रही है। तो हम देखेंगे कि आपके बर्ड को प्रॉब्लम आ क्यों रही है, वजूहात को डिस्कस करेंगे, साथ उनके छोटे छोटे आपको हल बताता जाऊंगा, और साथ में आपको बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम जो आपके बर्ड को आ गई है इसको हमने हल कैसे करना है। एंटीबायोटिक्स के ऊपर तो मेरी कोई 20-25 वीडियोस पड़ी हुई हैं जो आप देख सकते हैं। CCRD के ऊपर, CRD के ऊपर, इकोलाई के ऊपर, साल्मोनेला के ऊपर, इन्फेक्शियस कोराइजा के ऊपर, फाउल कॉलोरा के ऊपर क्या ट्रीटमेंट करेंगे, क्या प्रिवेंशन करेंगे, और अब हमारे बर्ड को किस तरह से कंफर्टेबल रखेंगे, बीमारी को आगे फैलने से किस तरह से बचाएंगे। ये तमाम चीज़ों को, और बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसमें। मैं आपको पानी में पिलाने वाली मेडिसिन भी बताऊंगा और स्प्रे करने वाली मेडिसिन भी बताऊंगा, क्योंकि नमी का मसला भी है। तो आपने वीडियो के साथ बने रहना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। 50,000 सब्सक्राइबर चाहिए, विद इन अ मंथ कर दें तो क्या ही बात हो जाएगी। चले 2 माह ले लें, लेकिन 50,000 सब्सक्राइबर हो जाने चाहिए इंशाल्लाह। अगर वीडियो पसंद आए इसको लाइक करना है। तो दोस्तों, सांस का मसला आपके बर्ड में आ रहा है। एक तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, हाँफता है। पहले नंबर पे जैसे मैंने बताया कि वायरल इन्फेक्शन, NDIP, गंबोरो, H9 के केस में आपका बर्ड इम्यूनो सप्रेशन डाउन होता है। फिर आपके बर्ड का रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, वो है ही इसमें IB का मिसाल ले लें, H9 का मिसाल ले लें, ये हैं ही रिस्पिरेटरी इन्फेक्शंस करती हैं। अब ND की भी रिस्पिरेटरी फॉर्म आ रही है, और इसके बाद फिर CRD, CCRD, कोलाई हमला कर जाती है। तो आपने वायरल जो ट्रीटमेंट्स हैं करनी है, वो वीडियो भी मैं नीचे लिंक डाल देता हूँ। आपने कैसे ट्रीटमेंट करनी है, बर्ड टू बर्ड लिंक को आपने डिसइंफेक्टेंट का स्प्रे करके, आपने एंटीवायरल का स्प्रे करके उसको ब्रेक डाउन करना है। दूसरे नंबर पे पुअर हाउसिंग। पुअर हाउसिंग से मुराद ये है कि आपने अपने परिंदे को रख तो लिया, लेकिन आपको पालना नहीं आ रहा, आप उसको प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं दे रहे, टेम्परेचर किधर जा रहा है, नमी नीचे जा रही है, और उसकी वजह से ट्रेकिया खुश्क होता है। तो फिर जब वो हवा की क्रॉसिंग होती है तो वो लाल होता है, लाल के बाद फिर दोबारा उसमें रेशा बनना शुरू हो जाता है। तीसरे नंबर पे है चेंजेस टू हाउसिंग, यानी आप परिंदा बाजार से ख़रीद के लाए हैं तो वो आपके घर पे आके बीमार होगा, या आपने किसी दोस्त को गिफ्ट किया या किसी से गिफ्ट लिया तो भी बीमार होगा। चौथे नंबर पे है कि आप ओवर क्राउडिंग कर रहे हैं, आपने परिंदा ज़्यादा डाल लिया है, बर्ड का एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा क्लोजनेस है, जिसकी वजह से इन्फेक्शन एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। फीड आप जो दे रहे हैं वो आप बैलेंस फीड नहीं दे रहे। घर के मुझे जो सवाल आते हैं कि जी हम अगर बहुत ज़्यादा दाना देते हैं तो वो कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, पोटा वो जाम कर लेता है, हम अगर दूसरी चीज़ें देते हैं तो डायरिया हो जाता है। तो आप बैलेंस नहीं दे रहे। बैलेंस आपने डाइट देनी है। आप फीड में बार बार आप तब्दीली कर रहे हैं तो उससे भी बर्ड स्ट्रेस में चला जाएगा और फिर सांस के मसाइल बनेंगे। बुरादा गीला हो गया है तो कॉक्सी बनेगी, कॉक्सी फिर सब क्लिनिकल कॉक्सी इम्यूनिटी लो करती है, फिर दोबारा वही बैक्टीरिया दोबारा सांस के मसाइल होंगे। तो आपने बुरादे को गीला नहीं होने देना ताकि कॉक्सी का मसला ना बने। आजकल बहुत ज़्यादा ओपन शेड्स के अंदर ये मसाइल आ रहे हैं। पानी आप साफ़ नहीं दे रहे, पानी के बर्तनों की सफाई नहीं कर रहे, तो उसका खास ख्याल रखें। क्लोरीन वाली टैबलेट्स का इस्तेमाल करें, बर्तनों को हर दूसरे दिन धोएं, वॉश करें, और साफ़ सुथरा पानी दें, जगह को साफ़ करें ताकि परिंदा आपका किसी भी किस्म की इन्फेक्शन से बचा रहे। मौसम में बहुत ज़्यादा चेंजेस हो गई हैं। आप घर से बाहर हैं, आप शेड में नहीं हैं, और धूप पड़ रही थी तो आपने सब कुछ पर्दे हटाए हुए थे, अचानक से बारिश आ गई, आंधी आ गई, आपको टाइम नहीं मिला तो सारी मिट्टी अंदर चली गई, पानी अंदर चला गया, तो उससे भी आपका बर्ड डिस्टर्ब हो जाएगा।
और ये हो रहा है आजकल। जितनी भी आंधियाँ आती हैं इसमें गर्द गुबार जैसा ही शेड के अंदर जाता है अगले दिन ही सांस के मसाइल बन जाते हैं। और आखिरी है वर्म्स यानी कि कीड़े। अगर कोई कीड़े हैं पेट के अंदर तब भी बर्ड आपका डिस्टर्ब रहेगा, इम्यूनिटी नहीं बनेगी। पहले नंबर पे हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। ये ऐसी ड्रग्स हैं जो रेशा जो बन रहा है उसको थिन करती हैं, यानी उसको पतला करती हैं। पतला करती हैं तो जब बर्ड आपका छींक मारेगा तो नाक के रास्ते से रेशे को निकालने के लिए हेल्प करेगी। एक्सपेक्टोरेंट्स आप तब देंगे जब आपके बर्ड में रेशा है, अभी उसमें ज़्यादा मसला नहीं बना, हल्की सी खुरखुर आ रही है, तो आपने एक्सपेक्टोरेंट्स का इस्तेमाल करना है ताकि रेशा जो है वो प्लग की शक्ल इख्तियार ना करे। अब प्लग बन गया है, सांस लेने में तंगी है, यहाँ पे प्लग आके रुक जाता है, बर्ड्स दम घुटने से मर रहा है, आपने ब्रोंकोडायलेटर्स का इस्तेमाल करना है। ब्रोंकोडायलेटर्स जैसे वेंटोलिन सिरप के अंदर है साल्ब्यूटामोल। ये क्या करते हैं, ये जाके आपके पूरे जितने भी बर्ड के जितना भी रिस्पायरेटरी सिस्टम है उसके मसल्स को रिलैक्स करते हैं, सांस की नालियाँ खुलती हैं, सांस लेने में मदद करते हैं। इन्हें हम ब्रोंकोडायलेटर्स कहते हैं। और तीसरे नंबर पे जो ड्रग है वो है म्यूकोलिटिक। म्यूकोलिटिक से मुराद कि ये रेशे को तोड़ने का काम करती है, ये उसके बॉन्ड्स को तोड़ देती है, बिल्कुल उसको ख़त्म करने का काम करती है। बोल बोल के ना गला खुश्क हो गया है और बार बार पसीना आ रहा है, कुछ ठंडा पीजिए। मुदस्सिर ले आओ यार, ठंडा ले आओ यार, बहुत ज़्यादा गला खुश्क हो गया। नहीं नहीं, ये ना लेके आना दोबारा, ये ना लेके आना, बस सादा पानी दिया करो या ये जाम शरीम ठीक है। कंट्रोल शेड्स के अंदर हूँ या आप घरेलू पैमाने पे हैं, गोल्डन मिस्री है या कोई भी आपने परिंदा रखे हुए हैं, सब में ये दे सकते हैं। हर्बल चीज़ें मैं आपके लिए ढूंढ के लाया हूँ। इसमें पानी में पिलाने के लिए आप सबसे पहले इस्तेमाल करेंगे ये दो सिरप्स हैं, एक मरहबा जुशांदा और एक है ये गुलबान, ये भी मरहबा। दोनों के कंपोजिशन के अंदर इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। ये दोनों एक्सपेक्टोरेंट्स का काम भी करती हैं, म्यूकोलिटिक ड्रग्स भी हैं इनके अंदर, हर्बल चीज़ें डली हुई हैं, और ये ब्रोंकोडायलेटर के तौर पे भी काम करती हैं। आपने इन दोनों सिरप्स को मिला के देना है तब भी ठीक है। इनमें से एक सिरप मिल जाए तब भी ठीक है। 1 सीसी 1 लीटर पानी में आपने देना है। ज़्यादा मसला हो तो 2 सीसी 1 लीटर पानी में भी आप दे सकते हैं। तो आपने एंटीबायोटिक्स के साथ पहली लाइन ऑफ ट्रीटमेंट ये है कि आपने इन दोनों में से कोई एक सिरप इस्तेमाल करना है या इससे मिलते जुलते कोई भी आप हर्बल सिरप ले लें। ठीक हो गया। ये आपके बर्ड की खांसी को, रेशे को रोकने में मदद करें। अब सांस रुक गया है, प्लग बन रहा है, तो साथ हमने फिर वेंटोलिन भी ऐड करना है। साल्ब्यूटामोल है, सांस की नालियों को खोलेगा, जो बर्ड का यहाँ पे प्लग फंसा हुआ है वो भी सांस ले पाएगा बर्ड और वो मरेगा नहीं। ये भी आपने 1 सीसी से लेकर 2 सीसी 1 लीटर पानी में देना है। तो आप इन तीनों का कॉम्बिनेशन दे सकते हैं। इन तीनों के साथ जो नेक्स्ट आप चीज़ देंगे वो है ये म्यूकोलिटस साशे। म्यूकोलिटस साशे, एक साशे को 2 लीटर पानी में या मैक्सिमम अगर आप दें तो 3 लीटर पानी में आपने इस्तेमाल करना है। ये N-एसिटाइलसिस्टीन म्यूकोलिटिक ड्रग है, ये रेशे को बिल्कुल ख़त्म करने का काम करेगा। तो आप इन सारी चीज़ों का कम्बिनेशन भी दे सकते हैं। पोल्ट्री साइड का बना हुआ है, जैसे कि मिस्टर ब्रोमेट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ब्रोमैक्जीन है, अम्ब्रोक्सल है या वाफेनसन अमाइनोफाइलिन का बना हुआ कम्बिनेशन है, तो आप वो दे सकते हैं। साथ उसके वेंटोलिन सिरप दे दें, साथ में उसके म्यूकोलिटर ऐड कर दें। तो आपको बर्ड एंटीबायोटिक काम ये करेगी कि बैक्टीरिया को मारेगी, लेकिन बैक्टीरिया ने जो काम ख़राब कर दिया है, साइनसेस हो गई हैं, रेशा बन गया, उसको ये सिरप्स वगैरह जितने भी हैं। अब आपने नमी के मसले को हल भी करना है, तो स्प्रे आपने करनी है। ये डायरेक्ट बर्ड के नॉस्ट्रल्स के अंदर सांस की नालियों के ऊपर जाएगी, डायरेक्ट उसके लंग्स के अंदर जाएगी और साथ साथ अपना काम। इसमें दो चीज़ें हैं, एक सस्ती है और एक एक्सपेंसिव है। तो स्प्रे करने के लिए आपने घरेलू पैमाने पे थोड़े परिंदे हैं तो इस तरह का स्प्रे ले लेना है जो कपड़ों के ऊपर हम शावर करते हैं। इसमें आपने डाल लेनी है मेडिसिन, या जो स्क्रीन के ऊपर आप देखें इस तरह की बड़ी टैंकी कंट्रोल शेड्स में या बड़े पैमाने पे चूज़ों में इस्तेमाल की जाती है। पहले नंबर पे है ये गोलियाँ। ये 100 रुपये का पैकेट है, ये पुदीने की टिक्की इसको कहा जाता है, पंसार की दुकान से आराम से मिल जाती है। 100 रुपये का पैकेट है, इसमें को 30 से 40 टिक्कियाँ होती हैं। आपने स्प्रे करने के लिए इसकी 2 टिक्कियाँ आपने 1 लीटर पानी में डालनी है। 2 टिक्कियाँ 1 लीटर पानी में डाल के आपने बर्ड के ऊपर स्प्रे करना है। स्प्रे करेंगे तो डायरेक्ट नाक के रास्ते से लंग्स तक ये असर करती हुई जाएगी, मसाइल को हल करती हुई जाएगी, और ये उस पानी के अंदर दी हुई दवाइयों से ज़्यादा तेज़ी से काम करेगी, क्योंकि डायरेक्ट जा रही है ना, अप्लाई हो रही है। गोली 1 लीटर के हिसाब से पानी में भी पिला सकते हैं। दूसरी जो चीज़ है वो बड़ी एक्सपेंसिव है। जब से मैंने निकाल के रखा है, पूरा कमरे में मेरे नाक, आँख और गले को पता चल गया है कि हमने सत पुदीना निकाल के रखा हुआ। ये है जी सत पुदीना। इस तरह की ये क्रिस्टल्स मिलती हैं 100% प्योर मंथोल की, यानी कि पेपरमिंट इसके अंदर होता है, मंथोल होता है इसके अंदर दूसरे लफ्ज़ों में। तो ये आपने अपने बर्ड को इस्तेमाल करवाना है। एक्सपेंसिव है, ये 200 रुपये का 1 तोला यानी कि 10 ग्राम मिलता है। आपने ये
इस तरह के स्प्रेयर में डालना है या आपने बड़ी टैंकी में डालना है, तो आपने 1 ग्राम को 5 लीटर पानी में डालना है। किसी भी पंसार की दुकान से सत पुदीने के नाम से ये अवेलेबल है। जो आपके सवालात थे, जो आपकी कन्फ्यूजन थी कि हमारा परिंदा ठीक नहीं हो रहा है एंटीबायोटिक्स देने के बावजूद, ये इसका हल है। आपने ये सिरप्स देने हैं, आपने ब्रोंकोडायलेटर्स देने हैं, एक्सपेक्टोरेंट्स देने हैं, आपने म्यूकुलेटर ड्रग्स देनी है, आपने स्प्रे करवाना है। चारों तरफ से बर्ड को कंफर्टेबल करना है ताकि बीमारी से लड़ने की जो क़ुव्वत है वो बढ़ जाए, जो एंटीबायोटिक आप दे रहे हैं उसका फंक्शन तेज़ हो जाए। तो वीडियो आपको कैसी लगी? आपने लाइक के बटन को छू के मुझे बताएं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। नीचे 2 नंबर दिए जा रहे हैं, आप दोनों के ऊपर रब्ता कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, लेकिन कॉल करनी है। आपने पेड कंसल्टेशन लेनी है या आपने कंसल्ट करना है अपने बर्ड के बारे में, आप कॉल करेंगे और आपको टाइम बताया जाएगा कि किस वक्त मेरी कॉल बैक आपको आ जाएगी। अगर डायरेक्ट मेरे पास फ़ोन होगा तो मैं आपकी कॉल पिक कर लूँगा। और आप लोग मेरे फेसबुक के पेज को भी फॉलो करें, उसके ऊपर भी रेगुलर चीज़ें अपडेट होती हैं। दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।